तो हेलो दोस्तों, आप लोगों को एक नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं दौड़ रहा हूँ 5 किलोमीटर रन अपने गांव के जंगल के इर्द गिर्द, आप देख सकते हैं। तो 2 किलोमीटर के आसपास हम रन करेंगे रोड पे, उसके बाद जंगल के आसपास जो है रन करेंगे। तो ये डेडिकेटेड है 5 किलोमीटर का रन मकर संक्रांति के मौके पर। 5 किलोमीटर रन पूरा हो चुका है। एक्चुअली हमने जो जंगल दिख रहा है इसके इर्द गिर्द ही टोटल 5 किलोमीटर का रन किया है। आप लोगों को सभी को मकर संक्रांति का ढेर सारी शुभकामनाएं, हैप्पी लोहड़ी भी सभी को। बाकी स्वस्थ रहें, एक्सरसाइज करते रहें, अपने आप को फिट रखें, अच्छे से रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।